नमस्ते प्यारे बच्चों। आज की कहानी है लालची चिड़िया। बहुत समय पहले एक शांत नीली झील के पास पेड़ों पर बहुत से पक्षी रहते थे। उनकी रानी एक समझदार बूढ़ी चिड़िया थी। हर सुबह वह सबको भोजन ढूंढने भेजती थी। शाम को सब मिलकर खाना बराबर बांटते थे। एक दिन एक छोटी चिड़िया उड़ते उड़ते गांव की सड़क पर पहुंच गई। उसने देखा बैलगाड़ियां अनाज के बोरे लेकर जा रही थीं। सड़क पर बहुत सारा अनाज गिर रहा था। छोटी चिड़िया की आंखें चमक उठीं। छोटी चिड़िया ने सोचा, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, ये सारा खाना मेरा है। उसने रानी को कहा कि वह सड़क खतरनाक है, इसलिए कोई और चिड़िया वहां नहीं गई। हर दिन छोटी चिड़िया चुपके से अकेले अनाज खाती रही। अब उसे ज्यादा उड़ना नहीं पड़ता था। धीरे धीरे वह मोटी और धीमी हो गई। एक दिन वह अनाज खाते हुए आने वाली गाड़ी को नहीं देख पाई। वह पहले की तरह तेज नहीं थी। उसकी लालच की वजह से वह घायल हो गई। बाकी पक्षियों को बाद में सच्चाई पता चली। तो बच्चों, इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि लालच मुसीबत ला सकता है।